हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ कॉर्न पिज़्ज़ा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये बनाने में बहुत ही इजी है। तो चलिए देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स और कैसे बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं कॉर्न पिज़्ज़ा बनाने के लिए मैंने क्या क्या लिया है। ये मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है, इसको मैंने ग्रेट करके रखा है। और ये पिज़्ज़ा पास्ता सॉस है। और ये मैंने पिज़्ज़ा बेस लिया है जो मार्केट में आसानी से मिल जाता है। और मैंने इसकी रेसिपी अपने चैनल पर डाली है, आप इसको देख सकते हैं। घर में भी आप आसानी से बना सकते हैं। ये नमक है, ये ऑरिगेनो, आप हर्ब्स भी ले सकते हैं। ये मैंने चिली फ्लेक्स घर में बनाया है, ये देखिए। और मैंने सब्जियों में लिया है ये कॉर्न बॉईल किया हुआ, और 3 तरह की शिमला मिर्च लिए, रेड, येलो, ग्रीन, और प्याज। ये थोड़े मैंने छोटे छोटे पीसेस में काटा है, क्योंकि हम पिज़्ज़ा को तवा पे बना रहे हैं, पैन में बना रहे हैं। तो थोड़ी सब्जियों को हम सौते कर लेंगे, जिससे सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी। अगर हम ओवन में बना रहे होते तो सब्जियां सारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाती। हम इसको तवा में बना रहे हैं तो चीज़ तो हमारा मेल्ट हो जाएगा और पिज़्ज़ा बेस भी हमारा अच्छे से पक जाएगा, लेकिन सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो पाएंगी। तो इसलिए हम इसको पहले सब्जियों को सौते कर लेंगे। तो मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें 1 चम्मच ऑयल डाला है। आप बिना ऑयल डाल के भी सब्जियों को सौते कर सकते हैं। तो हम पहले सारी सब्जियों को सौते कर लेंगे। अगर आप टमाटर ले रहे हैं तो टमाटर का जूस ना लीजिएगा, जूस हटा के जो हमारा टाइट वाला पार्ट होता है केवल वही लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा मसाला भी मिला देंगे। तो हम इसमें नमक, ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स मिला के मिक्स कर देंगे, और इसको 1 मिनट के लिए ढक के पकने देते हैं। तो देखिए हमारी सब्जियां भी हल्की सी सॉफ्ट हो गई हैं, जो खाने में क्रंची भी रहेंगी और थोड़ी हल्की सॉफ्ट भी हैं। तो अब हम इसको बनाने के लिए एक तवा रख देंगे। तो फ्लेम को एकदम स्लो कर देते हैं, और हम लेंगे पिज़्ज़ा बेस, और इसमें हम पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लगाएंगे। इसको अच्छे से पूरे में स्प्रेड कर देंगे। तो इसको हम स्प्रेड कर लेंगे अच्छे से। तो ये मैंने सॉस को स्प्रेड कर दिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा चीज़ डालेंगे और इसके ऊपर सब्जियां डालेंगे। तो सब्जियों को हम एक साथ भी डाल सकते हैं, या फिर ऐसे एक एक करके सजा के भी डाल सकते हैं, इस तरह से। ये मैंने शिमला मिर्च को पहले किनारे किनारे लगा दिया। अब हम इसमें कॉर्न्स और प्याज डाल देंगे। ऊपर से हम फिर से चीज़ डाल देंगे अच्छे से। अब इसके ऊपर हम फिर से ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डाल देंगे, और नमक थोड़ा सा आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। वैसे हर सभी चीज़ों में नमक होता है, और नमक मैंने सब्ज़ी में डाला था तो मैं नहीं डाल रही हूँ। अब मैंने ये जो तवा रखा है उस पर एक पैन रख देंगे। पैन में हम ये अपना पिज़्ज़ा को रखेंगे और ऊपर से इसको ढक देंगे, और इसको हम 4 से 5 मिनट के लिए एकदम स्लो फ्लेम पे ऐसे बेक करेंगे। ये देखिए चीज़ हमारा मेल्ट हो गया है, और हमारा बेस भी अच्छे से पक गया है। और अब हम इसको निकाल लेते हैं। इसी तरह से मैंने दूसरा भी तैयार करके रखा है, इसको हम निकाल के अब ये वाला रख देंगे। अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो देखिए पिज़्ज़ा बनकर तैयार है, आप भी इसको ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।